रेडीमिक्स कंस्ट्रक्शन मशीनरी एसएमए आईपीओ सेकंड डे सब्सक्रिप्शन स्टेटस क्वालिफाइड 1.96 टाइम, एचएनआई में 1.28 टाइम, रिटेल कैटेगरी में 1.61 टाइम और टोटल जो आईपीओ सेकंड डे पर 1.64 टाइम तक बढ़ चुका है। इस आईपीओ का जीएमपी आज के दिन 4% का हमें देखने को मिलने वाला है। क्या रहेगा इस आईपीओ में मेरा पर्सनल एंड फाइनल डिसीजन, उसे हम हमारे डेली के शो में डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, वहां पर आपको आईपीओ के रिलेटेड हर इन्फॉर्मेशन दे दी जाती है। और वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर